हेलो एवरीवन, वेलकम टू बी ब्लॉग चैनल्स। टाइप करना है फन जॉइन क्विज एंड सर्च करना है फन जॉइन क्विज में एंड जाना है फन जॉइन में और राइट साइड में थोड़ा सेलेक्ट करना है कौन सा गेम। ये है गेम विंड एंड यहाँ में जाना है एंड नाउ थोड़ा स्क्रॉल डाउन एंड प्ले नाउ में जाना है और स्टार में जाना है एंड द नंबर 1 आंसर्स ऑल ऑफ द अबव, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट सेकेंड नंबर आंसर्स 30 मिनट, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट नंबर 3 आंसर्स 70 प्लस, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट 4 नंबर आंसर्स 1.78 इन सी, ऑप्शन नंबर सी। एंड द नेक्स्ट number A, true, option number A. Thanks for watching in this video. Imagine question answers.